गुड मॉर्निंग क्लास थ्री स्टूडेंट्स, आई होप यू आर इन गुड हेल्थ. स्टूडेंट्स, लेट्स बिगिन टूडेज क्लास विद द डेट. टुडे इज 7th July 2020 एंड द डे इज ट्यूजडे. क्लास थ्री स्टूडेंट्स, यस्टरडे आई हैव गिवन यू रिवीजन ऑफ चैप्टर नंबर टू एज होमवर्क. आई होप यू ऑल मस्ट हैव डन. टुडे आई विल एक्सप्लेन यू वर्कशीट ऑफ चैप्टर नंबर टू विच इज on page number 41, 42 of your maths book. Afterwards, we will do two questions of revision in the copy. Let's begin with the worksheet. Page number 41 of your maths book, objective type questions, that means four options are there for each question. Multiple choice questions, A part, what is the sum of 360 and 10? Sum means addition. So, the question is asking 360 plus 10 is what? Find the answer. What is it? 0 plus 0? 0. 6 plus 1? 7. And 3. So 360 plus 10 is 370. This is the correct answer. B part. To add two 3-digit number. From where do we start adding? Students, whenever we have two addends and we are adding, we always begin with the ones place. So this question is just to confuse you. Whatever the digit, we always begin the addition with ones place. What are the options? Ones place, tens place, hundreds place, any of the places. The answer is ones place. Okay, next page. C part, what is the sum of 385 and 231 to the nearest 100? That means we have to round off to the nearest 100. See, I have underlined the hundreds place. Students, always remember, if it is nearest 100 place, so kaun se do 100 ke beech mein 385 aata hai? The answer is 300 or 400. Now tell me, 385 is closer to 300 or 400? Yes, 400. So rounded off to 400. 231 kin do 100 ke beech mein aata hai? 200 and 300. Now check, 231 is near to 200 or 300? Yes, it is near to 200. So rounded off to 200. Kyunki jab koi bhi 100 hota hai, uska jo center hota hai, that is 50. Right? So 50 se chhota hai agar, तो आपका 200 होगा. 50 से ज़्यादा है तो 300 होगा. सो 400 प्लस 200 इज 500, 600. सो द आंसर इज दिस. डी पार्ट, व्हाट डू वी गेट व्हेन वी ऐड 1 टू अ नंबर. फॉर एग्जांपल, 1 इज एडेड टू 4, द आंसर इज 5. सो 5 इज व्हाट? 5 इज द सक्सेसर ऑफ 4. सो द आंसर इज सक्सेसर. जब भी किसी नंबर में 1 ऐड होता है, वी गेट सक्सेसर. सेकेंड क्वेश्चन, व्हाट डज 0 हंड्रेड्स प्लस 10 टेंस इक्वल टू. 0 हंड्रेड्स, 0 हंड्रेड्स मतलब हमारे पास 100 है ही नहीं, दैट मीन्स वी हैव 0. प्लस 10 टेंस, 10 टेंस मीन्स 1 10 होता है 10, 2 टेंस इज 20, 3 टेंस इज 30. सो 10 टेंस इज 10 टेंस आर 100. व्हाट इज 0 प्लस 100? आई टोल्ड यू वन फैक्ट, वेन एवर 0 इज एडेड टू एनी नंबर, we get the same number. So the answer is 100. Third question, add the numbers by expanding the number. What is 271 expansion? 200, 7 tens, 1 1. 325 expansion? 300, 2 tens, 5 ones. Now from where do we start? Ones place. 1 plus 5, 6. 7 plus 2, 9. 2 plus 3, 5. So what is our answer? 5 hundredths, 9 tens. Students, 9 tens is nothing but 90. 5 hundredths, 96. This is our answer, 596. Students, make a habit. Whenever you are doing any question from your book, mention the date and classwork or homework. Since we are doing worksheet in the classwork, I have written the date and classwork, and then revision, which is on the same page, page number 41.
क्वेश्चन नंबर थ्री इज एस्टिमेट द सम ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स बाय राउंडिंग ऑफ टू द नियरेस्ट 100. मतलब हमें इसको राउंड ऑफ करना है 100 में एंड देन वी हैव टू ऐड. रिमेंबर कल हमने एक क्वेश्चन किया था एक्सरसाइज 2.7 का, बिल्कुल सेम वे में करना है. आई विल शो यू हाउ टू डू इट इन द कॉपी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ वाटर टैंकर सप्लाईज 560 लीटर ऑफ वाटर इन द मॉर्निंग. जैसे कि बहुत सारी कॉलोनी में क्या होता है कि पानी का सप्लाई अच्छा नहीं होता तो वाटर टैंकर आते हैं. सो ऐसे एक वाटर टैंकर की बात कर रही है जो एक लोकेलिटी में मॉर्निंग में 560 लीटर ऑफ वाटर देता है एंड इट ऑल्सो कम एट इवनिंग 250 लीटर आपका इवनिंग में देता है. नाउ द क्वेश्चन इज हाउ मेनी लीटर्स ऑफ वाटर डज द टैंकर सप्लाई. सो मॉर्निंग में भी आता है, इवनिंग में भी आता है, एक दिन में कितना टोटल सप्लाई करके जाता है. सो वी हैव टू ऐड. ओके आई विल जस्ट शो यू. दिस इज हाउ यू विल डू इन द कॉपी. पुटिंग टुडेज डेट क्लास वर्क चैप्टर 2 रिवीजन व्हिच इज ऑन पेज नंबर 41. यू विल राइट द होल क्वेश्चन. एस्टिमेट द सम बाय राउंडिंग ऑफ टू द नियरेस्ट हंड्रेड्स. आई हैव डन ए पार्ट. बी पार्ट यू विल डू योर सेल्फ. हाउ हैव आई डन. 589 has to be added to 345. So same way we have written, the way we have written 2.7, exercise 2.7, estimated sum to the nearest 100. 589, कौन से 200 के बीच में आता है? 500 and 600. Now tell me 589 is near to 500 या 600? 600, क्योंकि ये जो 89 है 50 से ज़्यादा है. 50 या 50 से ज़्यादा होगा, it will turn to 600. 345 lies between 300 and 400, but it is near to 300, क्योंकि 50 से कम है ना. सो राउंडेड ऑफ 100 में क्या हुआ? 300. नाउ ऐड 0 प्लस 0 0, 0 प्लस 0 0, 6 प्लस 3 इज 9. सो द आंसर इज 900. सिमिलरली यू विल डू बी पार्ट. इफ यू लुक एट द नेक्स्ट पेज स्टूडेंट्स, यस ऑन द नेक्स्ट पेज आई हैव डन फोर्थ क्वेश्चन. आई हैव रिटन इट इन शॉर्ट फॉर्म. यू आर रिक्वायर्ड टू राइट इन कंप्लीट क्वेश्चन. ओके आपको पूरा क्वेश्चन लिखना है. कैसा स्टेटमेंट होगी? रिमेंबर मॉर्निंग में भी सप्लाई होता था, इवनिंग में भी सप्लाई होता था एंड वी हैव टू फाइंड कि टोटल कितना सप्लाई होता है वाटर. सो व्हाट विल वी राइट? लीटर्स ऑफ वाटर सप्लाइड इन मॉर्निंग, दैट वाज 560 लीटर. ये जो आपकी क्वांटिटी होती है ना, यूनिट्स, बहुत ज़रूरी है, ये मेंशन ज़रूर करनी है. रुपीस, लीटर, किलोग्राम, ये यूनिट्स होती है, इंपॉर्टेंट है मेंशन करना. Liters of water supplied in evening 250 liter. After that, what we need to find? Liters of water supplied in all. Total कितना करता है? तो हमें कैसे मिलेगा ये 560 plus 250? आप चाहे ब्रैकेट को ना लगा के लीटर लीटर दोनों में लिखो. अगर दो बार लीटर नहीं लिखना तो ब्रैकेट लगा के एक बार लीटर लिखोगे. ठीक है. सो 560 250 आई हैव सॉर्ट आउट. आपको एडिशन आ गया है. फाइंड आउट द सम 810. देन कंक्लूजन लाइन से आपका वर्ड प्रॉब्लम एंड होता है. पुट द थ्री डॉट्स विच मीन्स देयरफॉर द टैंकर सप्लाइड 810 लीटर ऑफ वाटर. जितना मैंने अभी समझाया वो तो सब क्लास वर्क था. होमवर्क में क्या है? यू विल जस्ट डू दीज टू क्वेश्चन इन द बुक ओनली. सो पुट टूडेज डेट होमवर्क. वॉट इज इट? इफ 25 प्लस 35 इक्वल्स टू 60, इसको ऐड करके देखो कि 60 आएगा आपका. देन 250 प्लस 350. स्टूडेंट्स अगर इन दोनों नंबर में चेंज देखो, सो क्या है, एक जीरो ऐड कर दिया, यहाँ पे जीरो ऐड कर दिया, 35 में भी यहाँ पे जीरो ऐड कर दिया 350 बनाने के लिए. अब आपको बताना है, दिमाग लगाना है, शॉर्टकट मेथड यूज़ करना है कि जब इन दोनों को ऐड करके 60 होता है और इनके पीछे अगर जीरो लग जाएगा तो क्या इसके पीछे भी जीरो लगेगा? आप फाइंड आउट करना, आंसर यहाँ पे लिखना. क्वेश्चन नंबर टू इज What is the number that is greater than 250 by 145? ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 200 कौन सा नंबर है जो 250 से इतना ज़्यादा है. इसको समझने के लिए वी विल टेक अनदर एग्जाम्पल. मुझे बताओ वो कौन सा नंबर है जो ग्रेटर दैन है 4 से 2. मेरा कहने का मतलब है ऐसा कौन सा नंबर है जो 4 से 2 ज़्यादा बड़ा है? तो क्या वो 6 नहीं है? है ना. 6 ऐसा नंबर है जो 4 से बड़ा है. कितना बड़ा है? 2 बड़ा है. तो ये 6 जो नंबर है मुझे कैसे मिला? ये जो 6 नंबर था, ठीक है, वो कैसे मिला मुझे? 4 माइनस 2 करने पर, 4 मल्टीप्लाई बाय 2 करने पर, या 4 प्लस 2 करने पर? जो नंबर दिए थे क्वेश्चन में उसको ऐड करने में मुझे 6 मिल रहा है. उसी तरीके से इन दोनों को जब आप ऐड करोगे
तो आपको जो आंसर मिलेगा दैट इज योर आंसर. ओके, आई होप यू हैव अंडरस्टूड. डू योर वर्क नीटली. थैंक यू स्टूडेंट्स. बाय बाय.